पूरा साल मेहनत की और अब कटाई में अनाज खेत में गिरा रहे हो। महिंद्रा पैडी हार्वेस्टर देता है 0 ग्रेन लॉस। इसका पावरफुल ब्लोअर कचरे को अलग और साफ अनाज सीधा बोरी में डालता है। भारी से भारी फसल हो, ये मक्खन की तरह निकाल लेता है। कम समय में ज्यादा कटाई। अपनी मेहनत का एक दाना भी मत गवाइए। महिंद्रा हार्वेस्टर अपनाइए।